आयुर्वेदा होम ट्रिक्स में आज आपका स्वागत है। आज आपको मेरी मम्मा अस्थमा, बलगम, खांसी के उपाय बताएगी जिसके फ़ायदे बहुत अच्छे हैं। नमस्कार। आपको ये 3 चीज़ें लेनी है जो हमारी रसोई में आमतौर पर मिलते हैं। 1 चम्मच लेना है मेथी दाना, 3-4 काली मिर्च और 1 अदरक का टुकड़ा। काली मिर्च और अदरक को पीसकर उनका पेस्ट बना लेना है और 2 गिलास पानी एक पतीले में डालकर उसको आपने उबालना है और ये तीनों चीज़ें उसमें डाल देनी है। आप पानी को इतना उबालोगे कि वो 2 गिलास पानी आधा जब रह जाए तो उसको गैस बंद कर देनी है और उस पानी को थोड़ा गुनगुना जब रह जाता है तो उसको पीना है। 1 सप्ताह तक जब आप इस फॉर्मूले को अपनाओगे तो आपकी जो खांसी थी उसमें आपको बहुत आराम मिलेगा, बिल्कुल ख़त्म ही हो चुकी होगी वो। और जो छाती में बलगम जमी हुई है, जो जकड़न है आपकी, वो भी आपकी पूरी निकल चुकी होगी और आपके जो दमा है उसमें भी आपको बहुत फ़ायदा होगा। लगातार आप इसको 15 दिन तक ये करके देखिए, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इस मेथी दाने का एक और उपाय मेरी मम्मा आपको बताएगी। देखिए, मेथी दाने का आपको एक उपाय और बताती हूँ। यदि आपके स्किन पर जल गया है, आपकी स्किन या फोड़े फुंसी आपके हुए हैं, तो उसके ऊपर आपको इस मेथी दाने का कैसे उपयोग करना है। मेथी दाने को आप ग्राइंड कर लें, पेस्ट बना लें। पेस्ट बनाकर जहाँ आपका जला हुआ है या फुंसी हुई है, उस पेस्ट को वहाँ पर लगातार लगाने पर दूसरे ही तीसरे दिन आपको फ़र्क नज़र आएगा और आपकी स्किन भी सॉफ्ट हो जाएगी। और अधिक जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, साथ में आइकन बेल को दबाएं ताकि हमारी सारी वीडियोस आप तक पहुंच पाए। धन्यवाद।